चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं नोरा फतेही के टाइगर प्रिंट बिकिनी रिव्यू से। इस क्लिप में नोरा फतेही का शानदार अंदाज देखने को मिल रहा है। इस वीडियो में नोरा फतेही पूल के अंदर सिटिंग पोजेस देती नजर आ रही है। इस टाइगर प्रिंट बिकिनी में नोरा स्टनिंग लग रही है। ये क्लिप नोरा के दुबई वेकेशन के दौरान की है। नोरा टाइगर प्रिंट बिकिनी में सबको अपने सिजलिंग लुक से घायल करती दिख रही है। फैंस नोरा को टाइगर प्रिंट बिकिनी में देखकर मदहोश हुए जा रहे हैं।